क्या थॉर लव एंड थंडर देखते टाइम आपके दिमाग में भी ये चीज आई थी? तो थॉर लव एंड थंडर में हम देखते हैं कि जेन फॉस्टर म्योलियर को ठीक कर देती है, जबकि थॉर ऐसा कभी भी नहीं कर पा रहा था। तो हम स्टोरी में ही देखते हैं कि थॉर म्योलियर को खुद ये बात बोलता है, मुझसे एक वादा करो, तुम हमेशा उसकी रक्षा करोगे। आई लव यू टू मेरे दोस्त। और ये बात बोलने के बाद हम देखते हैं कि म्योलियर के ऊपर कुछ एन्चेंटमेंट हो गई है। और जब म्योलियर जेन फॉस्टर को कैंसर की हालत में देखता है, उससे रहा नहीं जाता और फिर म्योलियर भाभी का ध्यान रखने के लिए ठीक हो जाता है, जिससे जेन फॉस्टर माइटी थॉर बन जाती है।